આજનો લોક છે ને બહુ ઇન્ટરેસ્ટિંગ થવાનો છે. આ ટાઈમ મળશે તો હું લોક બનાવીશ બે દિવસનો. આ ભાઈ આજના વ્લોગના સુપર હીરો છે, સૌભિકભાઈ. લદ્દાખથી રિટર્ન થાય પેશન પ્રોમો. સો પ્રોપર જયપુરના રેસ્ટ પછી વી સ્ટાર્ટેડ અગેન અ રાઈડ ફ્રોમ જયપુર ટુ લખનૌ. સો આ રાઈડમાં તમે જયપુર લખનૌ સુધીનો રસ્તો એન્જોય કરશો. સ્ટે ટ્યુન. ઓલ રાઈટ, વેરી ગુડ મોર્નિંગ. સો ટાઈમ ઇઝ 4:16 અર્લી મોર્નિંગ અને અત્યારે આપણે જયપુર આગ્રા એક્સપ્રેસ હાઈવે ઉપર છીએ. અત્યારે મારું જસ્ટ અત્યારે બ્રેકફાસ્ટ પૂરું થયું. બ્રેકફાસ્ટ લંચ તમે જે કહો એ પનીરના પરોઠા દહીં સાથે અને ચા. નાવ વી આર હેડિંગ ટુવર્ડ્સ આગ્રા, આગ્રા સર્કિટ, ધેન લખનૌ એક્સપ્રેસ હાઈવે. એઝ પર ગૂગલ આંટી 10:30 વાગે આપણે લખનૌ પહોંચવા જોઈએ, બટ આઈ વિલ ટ્રાય ટુ સ્ક્વીઝ ધ ટાઈમ. ખાલી રસ્તો મળે, નો ટ્રાફિક, પછી આપણે થોડુંક ખેંચીશું ગાડીને વ્યવસ્થિત રીતે. સો ફાર સો ગુડ. ગરુડા પરફોર્મિંગ પરફેક્ટલી ફાઇન. સ્ટે ટ્યુન. થોડુંક અંજવાળું થાય એટલે આજે તો મારે ટ્રાન્ઝિશન લેવું જ છે, પેલું નાઇટ ટુ અર્લી મોર્નિંગ વાળું. ટિલ ધેન સ્ટે ટ્યુન. આ રાઈડમાં છે ને સ્પીડ બ્રેકરમાં આ જે એલિફન્ટ રેસ છે ને, બે ટ્રકની એલિફન્ટ રેસ, એ તમારી સ્પીડ હર વખતે ડાઉન કરે. અને મારી ફ્યુલ રેન્જ અત્યારે 200 કિલોમીટર્સ, એક્ઝેક્ટલી 200 કિલોમીટર્સની છે. સો 100 કિલોમીટર પછી હું ટોપઅપ કરાવી દઈશ, જેવું આગ્રા સર્કિટ ક્રોસ થાય એટલે 100 કિલોમીટર હું પછી ટોપઅપ કરાવી દઈશ. ચલો હવે નીકળીએ લખનૌ. ઓલ રાઈટ, સો 1 કિલોમીટરમાં આપણે આગ્રા લખનૌ એક્સપ્રેસ વે પર એન્ટ્રી લઈશું. હા, મારા ગોપ્રોમાં કંઈક લોચો થઈ ગયો તો ઓટો સેવિંગ થતું જ નહોતું, ગોપ્રો હેંગ થતો હતો અને વાર વાર ચાલુ બંધ અને ફાલતુની બેટરી ખવાતી હતી, એટલે મેં રિસ્ટાર્ટ કર્યું. નાવ ઇટ્સ ઓકે, સ્મૂધ, પરફેક્ટ. આગ્રા લખનૌ એક્સપ્રેસ વે. હવે મને જયપુરમાં મારા એક બે ફ્રેન્ડે એવું મને કીધું કે અહીંયા ટોલ લેવો પડશે આ એક્સપ્રેસ વે ઉપર, આપણે ઇવન ટુ વ્હીલનો પણ ટોલ આપવાનો છે. સો લાઈફમાં ફર્સ્ટ ટાઈમ હું બાઇક માટે ટોલ પે કરીશ. વાવ, આટલા વર્ષથી રાઇડિંગ કરું છું પણ ક્યારે બાઇક માટે મેં ટોલ નથી ભર્યો. આજે ફર્સ્ટ ટાઈમ હું ટોલ ભરીશ એન્ડ લેટ્સ સી. ટિલ ધેન સ્ટે ટ્યુન. લખનૌ 3 to 5 વા ગજબ મોંઘો તોલ છે ભાઈ એમનો તો. 1, 2, 3 એ લીજે, 320 અને આ 25. અભી લખનૌ તો કુછ નહીં લેના હૈ ના? હાજી
हाँ ओके ओके चले सर, थैंक यू। आगरा टू लखनऊ जो तमे बाइक लेने जता होय तो बाइकनो पण टोल आपवो पड़े छे। આપણે ઇન્ડિયામાં બધા એક્સપ્રેસ વે જેટલા બી છે ત્યાં તમારે બાઇકનો પણ ટોલ આપવો પડે છે, બાઇક અલાઉ કરે છે। જેમ ટોલ થશે સમથિંગ 325 રૂપિયા, 325, 310 કે 320 કિલોમીટર માટેનો આમનો ચાર્જ છે। તો વન એન્ડ તમારે આમની સ્લીપ લેવાની છે અને અનધર એન્ડ પર આમની રિસિપ્ટ તમારે ત્યાં હેન્ડ ઓવર કરી અને ટોલ ક્લિયર કરવાનો છે। वाओ, गति सीमा का पालन करे, सुरक्षित घर पहुंचे। वाओ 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 व्हाट अ ब्यूटी यार। स्मूथ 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 रस्तो, मक्खन नी जेम। ઇવન હમ્પી ડમ્પી નહીં થતી ભાઈ, ખબર છે? 130 કેએમપીએચ અત્યારે હું ક્રોસ કરું છું, ઇઝીલી ખબર નથી પડતી 130 કેએમપીએચ ક્રુઝિંગ થાય છે અત્યારે। બોલો, એકદમ ખાલી હાઈવે યાર, વાવ। લાઈફમાં એક એક્સપિરિયન્સ લેવા જેવો છે, ડોન્ટ મિસ ઇટ। राइट, तो अभी हम लोग हैं यहाँ पे लखनऊ आगरा एक्सप्रेस वे पे, जहाँ पे मुझे मिले एक राइडर। आपका नाम बताइए। सौविक। मेरा नाम सौविक मंडल है और आप यूट्यूब में मुझे देख सकते हैं सौविक मंडल या आफत टेक, दोनों ही चैनल के नाम से। बाकी सर से मेरा मुलाकात हुआ अभी अभी, जस्ट 5 मिनट पहले। मैं कोई सर नहीं हूँ दोस्त, मैं तुम्हारे जैसा एक राइडर ही हूँ। मैंने ये भाई से कुछ इन्फॉर्मेशन लेने के लिए यहाँ पे स्टॉप लिया था। मुझे पता नहीं था ये एक्सप्रेस वे में, क्योंकि मैं भगा रहा हूँ 150, 160 मेंटेन कर रहा हूँ, तो मुझे फ्यूल का थोड़ा टेंशन था कि फ्यूल कहाँ पे टॉपअप किया जाएगा। तो मैंने भाई को देखा तो मैंने पूछा कि फ्यूल के लिए कहाँ कहाँ फ्यूल मिलेगा। तो भाई ने इन्फॉर्मेशन दी कि आगे फूड प्लाजा या फिर फूड कोर्ट आएगा तो वहाँ पर फ्यूल मिलेगा। लेकिन अभी इनकी ज़ुबानी हम लोग को ये सुनना चाहिए कि ये लद्दाख गए थे 19 डेज में, लद्दाख रिटर्न कंप्लीट सर्किट करके रिटर्न आ रहे हैं। कौन सी बाइक, क्या क्या सामान, क्या क्या उन्होंने फेस किया और उनका एक्सपीरियंस कैसा था, ठीक है? तो मैं स्टार्ट करूंगा उनकी बाइक से। बाइक देखिए एक बार आप। ये है पैशन प्रो। कितना साल पुराना दोस्त? 10 साल हो गया है। 2012 का गाड़ी है। 2012 का गाड़ी है, 10 साल पुराना पैशन प्रो लेके भाई लद्दाख करके रिटर्न आ रहे। तो बहुत सारे लोग जो मुझे पूछते रहते ना, कौन सी बाइक चाहिए, कितना सीसी चाहिए, क्या गाड़ी में पावर होना चाहिए, ये कौन सा फैसिलिटी होना चाहिए, ABS, CBD, ब्ला ब्ला ब्ला, बहुत सारी चीज़ पूछते रहते हैं। तो ये वन ऑफ द लाइव बेस्ट एग्जाम्पल है। अगर ये मैं आपको बताऊँगा कि कोई भी गाड़ी में हो सकता है, बस जुनून होना चाहिए। अगर बोला जाए तो कीड़ा होना मांगता है, कुछ भी करने के लिए कीड़ा होना मांगता है। तो ये है इनका पैशन प्रो, 10 साल पुराना। टैंक बैग, ये क्या है दोस्त इसमें? ये मेरा सैडल बैग है। सैडल बैग में पूरा सामान है आपका? फर्स्ट टाइम मैं लद्दाख जा रहा हूँ तो कोई आइडिया नहीं था, तो मैं सामान पूरा भर के लेके गया। इसमें मेरा एक और दिक्कत हो गया कि मैं जब जा रहा था आगरा लखनऊ एक्सप्रेस में, मेरा एक सैडल बैग फट गया, फिर दिल्ली से मुझे सैडल बैग खरीदना पड़ा। सैडल बैग लाइक मेरा कंबल मैंने रखा था, बट कंबल का मैंने यूज नहीं हुआ क्योंकि स्लीपिंग बैग था, बट आइडिया नहीं था, बस वही मेन बात है। और कपड़े, स्टोव, ब्यूटेन वगैरह, ब्यूटेन गैस स्टोव, मीन्स ज़्यादा खर्चा ना हो इसीलिए मैंने स्टोव ब्यूटेन गैस रख लिया, मैगी, ओट्स, या तो मैंने चिकन भी बनाया था बीच में। तो वही कि कितना कम से कम खर्चा में चल सकूँ। और बाकी ये पैशन प्रो, पैशन प्रो जिंदाबाद यार, आपके जज्बात को सलाम देना चाहिए। और पैशन है इसीलिए पैशन लेके निकल गए। क्या बात है यार, क्या बात है, दिल को छू गई आपकी बात यार, सच में दिल को छू गई। भाई ने मतलब कंप्लीट टैंक बैग से लेके सब कुछ लेके निकले हुए भाई, और मजा आया।
और आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा वो बताइए। लद्दाख का एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी मीन्स अच्छे अच्छे लोग मिले, और ऑफ रोडिंग में थोड़ा सा दिक्कत हुआ, ऐसा नहीं है कि दिक्कत नहीं हुआ, लो सीसी बाइक है तो दिक्कत तो थोड़ा होगा लेकिन स्लोली जाती है, पेशेंस आपका जरूरी है, क्योंकि आप देखोगे कि बहुत से राइडर स्पीड में निकल रहे सामने से, उस वक्त आपका पेशेंस की जरूरत है कि हाँ मैं भी पहुंच जाऊंगा, भले ही लेट से पहुंचूंगा लेकिन मैं पहुंचूंगा जरूर। ये जज्बा होना बहुत जरूरी है, वही बात, चाहे कुछ भी हो जाए पहुंचना है तो पहुंचना है, वही बात है। सही है यार, बहुत सही है, देख लो भाई, सीख लो, जो भी लद्दाख जाना चाहता है देख लो और सीख लो, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, जुनून होना मांगता है, आराम से कर सकते हो। और कल कहाँ से निकले थे दोस्त? मैं कल रात को 8 बजे दिल्ली से निकला था। ओके। फिर उसके बाद यमुना एक्सप्रेस वे कवर किया, फिर आगरा लखनऊ एक्सप्रेस वे चल रहा हूँ, अभी तो सुबह 7 बजे के आसपास हो रहा है। और कहाँ जाएंगे आज का टारगेट? आज कोशिश करेंगे, अगर बनारस तो पार करना ही है, कुछ भी हो जाए बनारस पार करना है, उसके बाद आगे हो पाए तो सासाराम कोशिश करेंगे। सासाराम में सोएंगे ना? हाँ। बहुत बढ़िया है, रात में कहीं सो जाएंगे, उसके बाद कल कोशिश करना कि एटलीस्ट अगर घर पहुंच जाए तो बढ़िया, अदरवाइज नेक्स्ट डे। भाई का भी यूट्यूब चैनल है बता दीजिए। मेरा सौभिक मंडल नाम से भी आप खोज सकते हैं, या तो आफत टेक नाम से भी खोज सकते हैं, मेन चैनल आफत टेक है, और ब्लॉगिंग वगैरह मीन्स साइड पेशन है तो सौभिक मंडल में डालता हूँ। आ जाओ आपकी बाइक के पास थोड़ा, भाई साहब देख लो, भाई देख लो, जिसको भी लद्दाख करना है 10 साल पुराना पैशन प्रो में भी लोग कर सकते हैं। ठीक है दादा, फिर आगे बढ़ेंगे। हाँ, चलिए, नाइस मीटिंग यू, थैंक यू। नमस्कार, जय हिंद। सो आजना एपिसोड में आपणे जोयुं जयपुर टू लखनऊ, लखनऊ वे, अने जे मने रोड उपर जे भी राइडरो मळेला छे, रस्ता में जे भी लोको मळेला छे, एमांथी एक छे सौभिक मंडल करीने, 21 के 23 એમની એજ છે એ ભાઈની, 21 કે 23 વર્ષના એ ભાઈ છે, અને પેશન પ્રો 10 વર્ષ જૂની બાઇક પર એણે લદ્દાખ રિટર્ન કરેલું છે, એના પણ એપિસોડ હું જોઉં છું, બહુ બહુ સારા એપિસોડ બનાવે છે, તમે પણ જોજો, તમને ગમશે। અને મોસ્ટલી લોકોના ક્વેશ્ચન એ હોય છે કે હું રાત્રે કેમ બાઇકિંગ કરું છું, રાત્રે કેમ ચલાવું છું, એની પાછળનું રીઝન એ જ છે કે દિવસમાં 40 to 45 ઇન બિટવીન ટેમ્પરેચર હોય છે, અને ખાસું ટેમ્પરેચર હોય છે, સો બાઇક પણ હીટઅપ થાય છે, આપણે પણ ડિહાઈડ્રેટ થઈએ અને બીમાર પડવાના, ડિહાઈડ્રેશનથી બીમાર પડવાના ચાન્સીસ થોડા વધારે હોય છે, એટલે હું નાઇટમાં ચલાવું છું। સો હવે ડિહાઈડ્રેશન કેવી રીતે થાય, એની પાછળના રીઝન, બેઝિક બેઝ રીઝન તો એ જ છે કે ઇનફ પાણી, શરીરમાંથી પાણી ઘટે એટલે માણસને ડિહાઈડ્રેશન થાય। હવે એનો એક્સપિરિયન્સ કેવો હોય એ આ સૌભિક મંડલ જે એક્સપ્લેન કરે, ધ્યાનથી સાંભળજો, ધ્યાનથી। સો બહુ સારે લોકો કો મેને એ બતાયા થા કે રાઇડિંગ કે ટાઈમ પે હાઇડ્રેશન બેગ લેકે ચલના બહુ જરૂરી હૈ, ક્યુંકિ અગર આપ 12 ઘંટા 16 ઘંટા અગર હીટ વેવ મેં ફસે तो आपकी इतनी घटिया बैंड बजने वाली है, ये आपको ये भाई बताएंगे। हीट वेव में रोड पे क्या होता है भाई बताओ। मैं सच बता रहा हूँ, मैंने कभी एक्सपीरियंस नहीं किया था, पूर्वांचल एक्सप्रेस में फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस किया और सेकंड टाइम आगरा लखनऊ एक्सप्रेस वे में। कितना गंदा हीट वेव चल रहा था, इतना गंदा हीट वेव, मीन्स मेरा, मैं मीन्स रुक भी जा रहा हूँ या बाइक भी चला रहा हूँ, पूरा बॉडी से पानी निकल रहा। मैंने क्या किया, मुझे पता चल गया अब हीट वेव मार देगा मुझे, तो मेरे पास पानी नहीं था तो मैं रुका साइड में, 4 कार वालों को मैंने रोका है ये पूर्वांचल एक्सप्रेस वे में, फिर चौथा ने रुका, तो पहला 3 नहीं रुके, चौथा वाले रुके, पानी दिया उन्होंने, मैंने 1 लीटर पानी में बड़ा वाला ORS मिलाया, पूरा 1 लीटर एक ही साथ, फिर 2 घंटे बाद फिर 1 लीटर एक ही साथ, बस कोई हीट वेव का कोई खतरा नहीं उसके बाद। कल भी दिल्ली में मैंने वही किया, अभी हम लोग पानी ट्रांसफर करने वाले हैं। आजा दोस्त। हाँ। नॉर्मली हम लोग वाटर टू टैंक बैग भरते हैं, आज टैंक बैग से, सॉरी हाइड्रेशन बैग से बोतल भरेंगे, पता नहीं इसमें।
खत्म हो गया होगा। नहीं, बर्फ कैसे खत्म हो सकता है? तो ये है अपना राइडिंग ब्रदर्स जो बोलते हैं, बाइकिंग ब्रदरहुड जो बोलते हैं, ये यही है कि रास्ते में आपने देखा कि पिछली बार एक बंदे के पंचर के लिए हम लोग 3 घंटा रुके थे, ना जान ना पहचान। एक बंदा था रॉयल एनफील्ड में पीछे का, उसको कोई टायर खोल के नहीं दे रहा पंचर के लिए, बाद में हम लोग 3 घंटे रुके थे। तो ये अच्छा लगता है कि मीन्स हम भी रुकते हैं, सर भी रुकते हैं, मीन्स चाहे कोई भी कितने भी बड़े क्रिएटर हो या कितने भी बड़े लोग हो, लेकिन अगर जिनके अंदर बाइकिंग ब्रदरहुड का पैशनेट है, मींस जो फीलिंग है, वो खुद जरूर रुकेंगे चाहे कोई भी हो। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, अच्छी बात है। चलो दोस्तों आगे बढ़ेंगे, अभी मेरे को अभी लखनऊ पहुंचना है, भाई को तो बहुत दूर जाना है। तो फिर आगे मिलते हैं। हां फिर मिलेंगे। इंजन टेम्परेचर हाई, હાઇડ્રેશન બેગના બહુ બધા બેનિફિટ છે જે તમને હાઇડ્રેટ રાખે છે, અને ઇનકેસ રસ્તામાં કોઈ રાઇડર કે કોઈ ઇનકેસ ઓફ એની ઇમરજન્સી કોઈને પાણી કે વોટરની જરૂર હોય તો તમે એમને હેલ્પ કરી શકો છો, તો આ એક એડવાન્સ લેવલનો બેનિફિટ એ પણ છે। સો નેક્સ્ટ 100 કિલોમીટરમાં હું લખનઉ પહોંચી ગયો હતો, અને એ દિવસે પણ મને બહુ ખાસી એવી હીટ લાગી હતી, ગરમી લાગી હતી। સો પછી પ્રોપર રેસ્ટ લીધો લખનઉમાં, અને નેક્સ્ટ ડે મોર્નિંગ મેં રાઇડ સ્ટાર્ટ કરી હતી લખનઉ ટુ નેપાલ બોર્ડર, નેપાલ બોર્ડર ટુ નેક્સ્ટ ડેસ્ટિનેશન પોખરા હતું, બટ ડ્યુ ટુ હેવી રેઇન હું ત્યાં પોખરા ડેસ્ટિનેશન સુધી પહોંચી નહોતો શક્યો, એટલે મેં રસ્તામાં સ્ટોપ લીધો હતો। એ એપિસોડ આઈ થિંક 2 દિવસમાં આવી જશે, સ્ટે ટ્યુન। વિડીયો ગમ્યો હોય તો લાઇક કરજો, ચેનલમાં નવા હોય તો સબસ્ક્રાઇબ કરજો। સ્ટીલ 63% લોકો એવા છે જે વિડીયો જોવે છે પણ સબસ્ક્રાઇબ નથી કર્યું, સો પ્લીઝ સબસ્ક્રાઇબ કરજો, અને સારો લાગ્યો હોય તો શેર પણ કરજો। જય હિન્દ।